दोस्तों आज मैं बात करूंगा हमदर्द जोशीना के बेनिफिट्स के बारे में। ये एक हमदर्द खांसी की बहुत बढ़िया दवा है, हर्बल दवा है दोस्तों। तो दोस्तों इससे आप ले सकते हैं, ये बगैर अल्कोहल फार्मूला के वर्क करती है। इसमें बहुत तरह के आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ इसमें डाली गई हैं, देख सकते हैं काफ़ी सारी जड़ी बूटियाँ इसमें डाली गई हैं। इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी। बच्चों के लिए डोज है 5 ml दिन में 2 बार, और बड़ों के लिए एडल्ट्स के लिए 10 ml दिन में 2 या 3 बार ले सकते हैं। और खांसी जुकाम गले में खराश की बहुत बढ़िया है, चाहे सूखी खांसी हो चाहे किसी भी प्रकार की खांसी हो, बहुत अच्छा काम करेगा। और अच्छी बात यह है कि ये ऑनलाइन फ्लिपकार्ट पे मिलती है, तो लिंक ऊपर कोने में है, वहाँ से ख़रीद भी सकते हैं।